अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो आज की वीडियो मेहरान की नंबर प्लेट की लाइटों पे होने वाली है। जैसे कि आपको पता है कि इसमें हेलोजन बल्ब आते हैं, तो आज हम उसको रिप्लेस करके एलईडी लाइट लगाएंगे। तो चलते हैं इंस्टॉलेशन की तरफ बिना किसी टाइम वेस्ट किए। हेलोजन बल्ब रिमूव करने के लिए पहले आपको ये पैनल रिमूव करना पड़ेगा। आपको लाइट रिमूव करने के लिए पहले ये दो स्क्रू रिमूव करने पड़ेंगे, इस साइड के भी और इस साइड के भी। अब ये दो वायर रिमूव करें, ये टेपिंग हुई है, ये रिमूव करके फिर आपकी लाइट निकल जाएगी। सेम प्रोसीजर उसी साइड का भी है। सेम इसी मेथड से आपने दूसरी लाइट के भी नट्स रिमूव करके उसको भी रिमूव कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कि इसके अंदर हेलोजन बल्ब आता है। तो हम इसको निकाल के एलईडी इंस्टॉल करने वाले हैं। ये रही एलईडी। तो इस एलईडी के पीछे डबल टेप होती है, तो आपको सिंपली इस तरह से लगानी है कि बिल्कुल इसके सामने पड़े, ताकि लाइट डायरेक्ट बाहर आए। सेम प्रोसीजर उसका भी है, और ये हो गई है। तो उसको करते हैं। इसी सेम मेथड से आपने दूसरी लाइट के भी स्क्रू लगाने हैं, और ज़्यादा टाइट मत कीजिएगा क्योंकि वो प्लास्टिक के होते हैं तो क्रैक भी हो सकते हैं।
तो गाइस, तो हमारी ग्राउंड वायर छोटी पड़ रही थी, इसलिए हम एक्स्ट्रा तार ले रहे हैं। ये जो यहाँ पे टेपिंग, इसके ऊपर ये हमने स्लीव डाल दी है कवर, ताकि कोई वाटर डैमेज ना हो। और इसके पीछे जो क्लिप्स है ना, ये क्लिप्स, इनके पीछे तारों को ना फंसाते हुए लाएगा, क्योंकि ये बीच में से निकल जाए ना अगर, तो इस तरह इसको पीछे तार रख के अब इसको प्रेस कर दिएगा। इस साइड का भी ऐसे ही है। और ये बाकी की तार इसको बैक इन कर देगा। सबको बैक इन करने से पहले एक दफ़ा चेक कर लेगा कि लाइट जल रही है नहीं जल रही। तो ये देखें, लाइट जल रही है, जाली भी जल रही है। तो अभी तो डे है, तो हम आपको रात में आके बताते हैं, दिखाते हैं कि किस तरह जलती है। और तो आप देख सकते हैं कि कितनी ब्राइट लाइट जल रही है। हेलोजन से तो बहुत ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि हेलोजन बिल्कुल ही डिम लुक देती है। और ये देख सकते हैं आप कितनी ब्राइट और इफेक्टिव लग रही है। और ये जो आप बैक लाइट देख रहे हैं काफ़ी डिम लग रही है, क्योंकि हमने इसको रैप किया हुआ है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वो जाके हमारी चेकआउट कर सकते हैं आप हमारे चैनल पे। पर वीडियो को पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।